अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। भाई आज आया था सेटअप में और आपको एक चुपके से दिखाता हूँ कि भाई माशाल्लाह जो हमारी असील मुर्गी है वो बैठी हुई है स्टिक के ऊपर। याद होगा कल वो हमने लगाई थी ये स्टिक और मुझे लग रहा था कि नहीं बैठेगी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बैठ चुकी है उसके ऊपर। बहुत अच्छी बात है यार। इसके जो पर वगैरह वो भी नहीं ख़राब होंगे। अगर बारिशें भी होती हैं तो इनके पास एक सेफ़ रास्ता होगा कि कहाँ पे इन्होंने बैठना है। तो माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अभी फ़िलहाल मुर्गा तो नहीं बैठा हुआ नज़र आ रहा। मुर्गा बैठेगा तो फिर और अच्छी बात हो जाएगी कि दोनों ऊपर ही बैठें। सर्दियों में भी इतना मसला इनको नहीं होगा। चले पास चल के देखते हैं कि क्या करती है, डरती है, जंप मार देती है नहीं। देखते हैं भाई। खोलते हैं सेटअप का गेट और चलते हैं अंदर। माशाल्लाह भाईजान हमारी मुर्गी ये रही और जो बैठी हुई है उसके ऊपर स्टिक के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है माशाल्लाह से। ये बहुत अच्छी बात है कि यार ये इस पे बैठ चुकी है। थोड़ा सा दाना भी आज हाथ से दोबारा से खिलाते हैं ताकि ये इनका डर भी और मज़ीद ख़त्म हो जाए। फौरी तौर पे भाई जो मुर्गी है वो उतर के आ गई दाना खाने के लिए। अच्छा, मुर्गे में अभी भी डर है। मुर्गा ना थोड़ा सा डरपोक किस्म का है, ये इतना वो नहीं है। ये इसका बस समझ कि मुर्गी को तंग करेंगे तो फिर ही अटैक करेगा, वैसे अटैक नहीं करेगा, इजीली बैठा रहेगा। अभी दाना डाल दिया और जो मुर्गा है उसका इंटरेस्ट है दाना खाने में, लेकिन वो आ नहीं रहा और ये देख रहा है कि हो क्या रहा है। टाइम के साथ साथ अगर मैं इसी तरह डेली रूटीन में अगर इनको मैं देता रहा दाना तो ये एक इनका जो डर है वो ख़त्म हो जाएगा और मेरा भी ये हो जाएगा कि यार ये यहाँ वहाँ नहीं जाएंगे, सेटअप में घूमेंगे और मैं भी पुरसकून तौर पे इनको खोल के अपने जितने भी सेटअप के काम है वो इजीली करता रहूँगा मैं। तो देख सकते हैं माशाल्लाह बड़े शौक़ से खा रहे हैं दोनों। अच्छा, वैसे तो मैंने इनको सोचा हुआ था नहलाऊँगा, लेकिन मौसम यार इजाज़त नहीं दे रहा। मौसम कभी से ज़्यादा सर्दी से हो जाती है और यहाँ तो फिर ज़्यादा गर्मी हो जाएगी, क्योंकि छत वाली पे सेटअप है तो हवा थोड़ी तेज़ चलती है, जिसकी वजह से बर्ड्स वगैरह बीमार हो सकते हैं। देखते हैं इसका भी कोई सेटिंग ढूँढेंगे। अब वैसे तो इन्होंने मिट्टी वगैरह खोदी हुई है इधर उधर। देख सकते हैं इनका जो पेट वाली साइड है वो कितनी ज़्यादा मिट्टी से गंदी होने पर लगी हुई है, ब्लैक ब्लैक हो रही है। तो ये वजह थी कि पहले ये मिट्टी पर बैठ रहे थे और बीमार होने का ख़तरा बहुत ज़्यादा था मुझको। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि स्टिक पे बैठना शुरू हो गया। अभी फ़िलहाल तो मेल नहीं बैठ रहा, तो उम्मीद यही है कि आने वाले टाइम में मेल भी जो है वो स्टिक पे बैठ जाएगा। अच्छा, ये देखिए मैं आपको एक चीज़ दिखाऊँ। ये पर देख रहे हैं आपके, ये जब मैं लेके आया था बिल्कुल वाइट थे, अब वो रखा इस मिट्टी वाले में तो उसकी वजह से ये ना गंदे होने लग गए। तो ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही मुझको। तो बस इसी कश्मकश में हूँ, इनको नहलाऊँ या नहीं नहलाऊँ या नहीं नहलाऊँ। तो ये चीज़ें चलने में लगी हुई है, क्योंकि नया सेटअप नया जानवर अगर ज़्यादा इनके साथ कोई छिड़खाने की बीमार भी हो सकते हैं। तो बस अल्लाह पाक बीमारी से इनको बचा के रखे। अच्छा, ये जो है ना ये भी मुझे लग रहा है कि लाल चावल के ही शौकीन है। मुझे लग रहा है अब मेरा पूरे सेटअप में ना लाल चावल ही चलने वाला है, क्योंकि ये भी बड़े शौक़ से लाल चावल खा रहे हैं। कबूतर भी लाल चावल खाते हैं, जो दूसरे ब्लैक कबूतर आते हैं मेरे सेटअप में वो भी लाल चावल खाते हैं। तो मैं अब सोच रहा हूँ कि नेक्स्ट टाइम जो दाना लाऊंगा उसके अंदर जो लाल चावल वो अलग से ले आऊँगा इनके लिए, कि ये लोग बहुत ज़्यादा शौक़ से सिर्फ लाल चावल ही खा रहे हैं। तो इनके लिए लाल चावल का बंदोबस्त करके रखता हूँ। दाना हो गया अभी ख़त्म, दाना गिरा देता हूँ, मज़ीद दाना इनकी प्याली में डाल दूँगा ताकि ये खा ले पेट भर के। तो आज की वीडियो भी करते हैं भाई यहीं पर, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।